हेलो एवरीवन, अब हम जा रहे हैं लास वेगस नेवाडा से निकल कर हूवर डैम की तरफ। यहाँ से करीब 25 माइल की दूरी पे है और जहाँ हम हैं ये देख सकते हो आप, ऑलमोस्ट लाइक अ डेजर्ट। घास और कुछ दिख रहा है और साथ में टेम्परेचर भी इस समय काफ़ी गर्म है बाहर, लगभग 77 डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी कि लगभग 40 के आसपास सेल्सियस में टेम्परेचर है। 35 से 40 के बीच में, जबकि यहाँ के हिसाब से काफ़ी गर्म है। Head southeast on I-11. Head southeast on I-11 south. हेलो दोस्तों, अब हम पहुंचने वाले हैं बोल्डर सिटी, जो कि यहाँ पर हूवर डैम है और 1 माइल है बोल्डर सिटी यहाँ से, आधा माइल। और वहीं पे हम देखेंगे हूवर डैम, जो कि बहुत मशहूर साइट है। वन ऑफ द वेरी वेरी फेमस डैम बिल्ट ऑन अ कोलोराडो रिवर गॉर्ज। और वहाँ से 2 रिम हैं जो 2 स्टेट्स को मिलाती हैं। एक तो वेस्ट रिम है, साउथ रिम है, एक नेवाडा और कोलोराडो के बॉर्डर पर ये बना हुआ है। और हिस्टोरिकल प्लेस है। Creepers. Ah! I feel like it could have been like spaced out. Sharks. Ah! जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये हूवर डैम है और हूवर डैम इज़ लगभग 60 स्टोरी बिल्डिंग के बराबर ऊंचाई है इसकी। और ये एक समय 1935 तक ये सबसे हाईएस्ट डैम था यहाँ का। और इसका जो बेस इतना थिक है, जिसकी मोटाई लगभग अगर आप देखोगे तो ये जो मोटाई है वो लगभग 2 फुटबॉल फील्ड के बराबर इसकी चौड़ाई है। और डिज़ाइन टू लेट फ्लड वाटर पास विदाउट हार्मिंग द डैम। तो इसके जो फ्लड वाटर साइड में है वो इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि आप देख सकते हैं नीचे से पानी निकल जाता है। और इसमें एक ख़ास चीज़ है, वो है कि जो पानी इसके इन स्पिलवेज में से निकलता है वो उतना पानी फ्लो होता है जितना कि नायग्रा फॉल से। तो ऐसा आप इमेजिन कर सकते हो कि कितना बड़ा और कितना पावरफुल डैम है ये। और ये इसके ऊपर एक बड़ा खूबसूरत आर्च ब्रिज बना हुआ है। और यहाँ उस साइड में, उस तरफ अगर आप देखोगे तो कुछ विजिटर सेंटर हैं, स्पिलवेज हैं, एंड जो मुझे अभी समझ में आया है कि ये जो सफ़ेद रंग की लाइन आप देख रहे हो, ये लाइन बेसिकली ये बताती है कि पानी कितना नीचे जा चुका है। और ये डैम वाटर को डायरेक्टली सप्लाई करता है। अब हम जा रहे हैं थोड़ा सा म्यूज़ियम और एक तरीके से एग्जिबिट देखने के लिए। और एक ख़ास चीज़ यहाँ पे है कि At 2 o'clock, I will be at the parking garage entrance. ये जो आप देख रहे हो सामने फूड एंड गिफ्ट्स,
ये गोल्डन कलर की और ब्रास कलर की ये जो बिल्डिंग देख रही है इसके उस तरफ पार्किंग है जहाँ हमने पार्क किया है। तकरीबन $10 चार्ज है और बहुत सारी पार्किंग अवेलेबल है, तो वहाँ पे आप जाके पार्क कर सकते हो। कोई ऐसी मतलब परेशानी की बात नहीं है। बहुत सारे टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं और लाइक आई मेंशन अभी कुछ काम यहाँ पे चल रहा है, कुछ मॉन्यूमेंट्स या कुछ नई चीज़ें बनाने का कोशिश हो रही है। आपको ये रिवर कोलोराडो स्टेट और नेवाडा स्टेट दोनों स्टेट्स में फ्लो करती है और दो अलग अलग तरीके के टाइम जोन लेफ़्ट और राइट में आप देख सकते हो। ये नेवाडा है और वो कोलोराडो है, तो डिफरेंट टाइम जोन्स by I would say 100 feet apart from each other. Oh! और यहाँ टेम्परेचर इस समय चल रहा है 80 डिग्रीज, जो कि काफ़ी गर्म है यूएस के हिसाब से। मैं जहाँ रहता हूँ सिएटल में, वहाँ पे ये इतना टेम्परेचर ऑलमोस्ट पीक समर्स में होता है और यहाँ ये शायद नॉर्मल है, तो काफ़ी गर्म वेदर है। और हम अभी जा रहे हैं एक स्पिलवे, ये स्पिलवे हाउस है जो शायद close to the public use, I guess. So this building has been closed to the public use. So let me just take a picture and you can see some more views from here. और ये आपको जो सफ़ेद लाइनें दिख रही हैं ये बताता है कि यहाँ तक पानी था और उसके बाद पानी कम होना चालू हो गया और अभी इस समय करंट लेवल ये है। That's it. तो हमारा अगला सफ़र, अगला पड़ाव यहाँ से ग्रैंड कैनियन के लिए रवाना होंगे। 2 घंटे की दूरी है और उसके बाद फिर आगे बताएंगे आपको। तब तक देखते रहिए हमारा चैनल और बने रहिए हमारे साथ, देसी ड्रीम्स इन अमेरिका। थैंक यू।